दोस्तों ये है बोट रग्बी वायरलेस स्पीकर जिसे मैं लगभग 2 सालों से यूज कर रहा हूं। तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा इस वायरलेस स्पीकर को पूरा डिसमेंटल करते हुए इसके सारे पार्ट्स, जिस कारण आप जान पाएंगे कि यह छोटा सा नन्हा सा स्पीकर किस कारण से इतना धमाकेदार साउंड देता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त दीपेंद्र। आप देख रहे हैं दीप टेक एंड ऑटो व्लॉग। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बोट के इस रग्बी स्टाइल डिवाइस के अंदर आपको मिल जाते हैं 2 स्पीकर, जिस कारण से इतना धमाकेदार साउंड प्रोड्यूस करता है। साथ में लगी एक बैटरी जो आपको लगभग 1.5 घंटे तक का बैटरी बैकअप देती है। साथ में है मदरबोर्ड और उसके साथ लगे हैं कुछ कंट्रोल्स, जिसमें है पावर ऑन ऑफ बटन और वॉल्यूम अप और डाउन के बटन। यही है कहानी बोट रग्बी वायरलेस स्पीकर की। Pairing successful.